चिपचिपा और स्टिकी गैस स्टोव साफ़ करना इतना भी मुश्किल नहीं है दोस्तों। आपको बस 2 ही चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए तो ज़रा गैस स्टोव कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। इस पे दूध, चाय और बहुत सारी चीज़ें जल गई है। देखिए तो कितना चिपचिपा दिख रहा है ना। इसे साफ़ करने के लिए हमने यहाँ पे बेकिंग सोडा लिया है। अब इसे गैस स्टोव पे सारी जगह पे हम बढ़िया से स्प्रेड कर देते हैं। अब इसके ऊपर हम डालेंगे नींबू का जूस। नींबू का जूस और बेकिंग सोडा, इन दोनों की मदद से आपका ये जो चिपचिपा गैस स्टोव बना है ना, बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। जो मेजर जगह आपको दिख रही है जहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है, वहाँ पे तो हम सबसे पहले डालेंगे और बाकी सारी जगह पे भी इसे बढ़िया से स्प्रेड कर देते हैं। इसी के साथ हमने यहाँ पे डिश वॉशर लिया है। आप कोई भी ब्रांड का लें, इसे भी थोड़ा थोड़ा करके सारी जगह पे डाल लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, लगभग 5 से 6 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो 5 मिनट हो गए हैं दोस्तों। अब क्या करेंगे, एक स्क्रबर ले लेंगे और बढ़िया से इसे हल्के हल्के हाथों से स्क्रब कर देंगे। आप चाहें तो थोड़ा थोड़ा बीच में पानी भी डाल सकते हो अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहा है तो। देखिए तो कितनी आसानी से सारी चिकनाई अपने आप ही साफ़ हो रही हैं। हमें बहुत ज़्यादा फोर्स लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ रही। तो दोस्तों, रेगुलर तो मेरा गैस स्टोव इतना गंदा तो बिल्कुल भी नहीं रहता। ये बस वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए और आपको बढ़िया से समझ आने के लिए मैंने बस 8 से 10 दिन के लिए ये जानबूझ के थोड़ा सा गंदा कर दिया है। देखिए तो ज़रा गंदगी कितनी आराम से निकलती जा रही है ना। बेकिंग सोडा और लेमन परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। और हाँ, अगर आपके पास विनेगर है तो आप लेमन जूस के बदले विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। कॉर्नर के एरिया में साफ़ करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, चम्मच लेंगे और इस तरह से स्क्रबर में हम उसको डाल के हल्के हल्के हाथों से यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रब कर देंगे, जिसकी वजह से स्क्रैचेस भी नहीं पड़ेंगे और गंदगी भी आराम से साफ़ हो जाएगी। अब जो हमारे स्टैंड हैं, उन्हें साफ़ करने के लिए हम क्या करेंगे, गर्म पानी में थोड़ा सा डिश वॉशर रहता है उसे डाल लेते हैं और स्टैंड बढ़िया से 15 से 20 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगोने के लिए रख देते हैं। अब हम बढ़िया से सबसे पहले तो टिश्यू पेपर से सारी गंदगी है वो निकाल देते हैं। उसके बाद हम पानी से बढ़िया से इसे धो लेंगे। देखिए तो ज़रा स्टैंड भी कितने बढ़िया से साफ़ हो गए हैं। देखिए तो ज़रा चमचमाता हुआ गैस स्टोव कितना सुंदर दिख रहा है। बस चुटकियों में साफ़ कीजिए, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी अगर ये ट्रिक इस्तेमाल करेंगे तो। आई होप फ्रेंड्स, आप सभी को आज की ट्रिक अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, शेयर तो डेफिनेटली कीजिए ही कीजिए।